Hello everyone, this is Abhishek Sharma. Welcome to Abhipedia. Today we are starting a new series on basic concepts of economy, and the first concept that we are going to take up today is GDP or decoding GDP. And in this series we'll be continuing the topics like this only, with the starting with the simple topics and then going on to more complex topics. So as far as GDP is concerned, if you consider what is GDP, so it is the monetary value of all the final goods and services produced within an economy, within an year. Which definition mein char basic aspects hain. Monetary value ka matlab hum sirf wahi cheezein consider karenge jin mein kuch na kuch money value attached hai. Jiske andar koi money value attached nahi hai, jaise ki barter ya gifts ya aisa kuch bhi, to unko hum GDP calculation ke liye consider nahi karte. Moving on, jo final goods and services hain, uska matlab all possible value additions have already been done to that particular good or service, so usko fir calculate kiya jayega, usse pehle nahin. Then within the country ka concern hai, within the geographical area of the country, that includes the exclusive economic zone, which is area 200 nautical miles off the coastline, to coastline se aage into the sea, basically yahan pe jo fisheries, oil and gas, aisa koi bhi activity hoga, to usme se jo bhi kamai hai, wo humari GDP ke andar jud jayegi. Then moving on, iske andar aap military bases of any country abroad, sovereign embassies of our country abroad, any airlines or shipping companies registered in our country, so unki jo bhi goods and services produced hongi, to wo bhi hum GDP ke andar jodenge. Now moving on, within an year, to uska matlab basically hai financial year. Financial year in the sense 1st April se leke 31st March tak. Kyunki overall hum ek British convention follow karte hue isi tarah se hum chalte aa rahe hain. Jo bahut sari countries hain wo calendar year bhi use karte hain, 1st January se 31st December. So accordingly we are calculating on the basis of the convention that has been started from the British days, that is 1st April to 31st of March. Now as it is, how it is measured, to hamare yahan pe ek organization hai NSO. To pehle hamare paas ek central statistical organization tha CSO, to this was created in 1951, to wo national income ke estimates liya karta tha. But abhi recently in 2019 jo Ministry of Statistics and Program Implementation hai, usne CSO aur NSSO ye dono departments ko merge karke ek single organization banaya hai, that is NSO. This NSO is basically now responsible for any kind of national income estimates. If you remember back in the day, Dadabhai Nauroji was the first one to create a national income estimate. He created a book for that is Poverty and Un-British Rule in India. Yes, so usse leke hamara ek national income estimates ka jo history hai wo shuru hota hai. Then post independence ek national income estimates committee bhi tha under PC Mahalanobis, Prashar Chandra Mahalanobis. So this fellow led to creation of your CSO back in the day, and that's how it was going till now. And that's why, because of this major change, it is an important topic also for most of your examinations, right? So you should know about NSO, read about it as much as you can in the news. Achha. Now moving on, aajkal hum dekhte hain ki hamari jo GDP hai wo thodi kam raftaar se aage badh rahi hai, itni nahi hai, bahut ek concern sare news media mein show ho raha hai. तो ये कहा जा रहा है कि 7% से लेके अब इंडिया जो है उसका जीडीपी 5% पे आ गया है. व्हाट इज ऑल दिस गोइंग अबाउट? सो एसेंशियली हम जो मनी वैल्यू पहले क्रिएट कर रहे थे, जितनी रफ्तार से कर रहे थे, उतनी रफ्तार पे अब नहीं कर रहे हैं. कंसर्न सिर्फ इतना है, इसीलिए इसको बोलते हैं स्लो डाउन. इवन यूपीएससी के अंदर पहले एक क्वेश्चन भी आ चुका है प्री के अंदर, दे हैव आस्क्ड अबाउट व्हाट इज स्लो डाउन, व्हाट इज रिसेशन. दिस वे दे हैव ट्राइड टू कंपेयर बोथ टर्म्स. स्लो डाउन तब बोलते हैं जब हम ग्रोथ रेट के लेवल पे हमारी ग्रोथ रेट कम हो जाए, लेट से 7 से 5% पे आ गया, सो दिस इज स्लो डाउन. रिसेशन तब बोलते हैं व्हेन देयर इज एन एक्चुअल फॉल इन जीडीपी, मतलब जो मनी वैल्यू हम पहले क्रिएट कर रहे थे उससे भी कम क्रिएट कर रहे हो. अब इसका फायदा क्या है, यू नो, सो मेजरिंग जीडीपी और इसका फायदा है हमारी कंपैरेटिव एस्पेक्ट को लेके, हम वर्ल्ड ओवर कैसे कंपेयर कर सकते हैं जीडीपी को. तो अगर आप ये मैप देखेंगे, सो आपको यूएस बहुत बड़े एक एरिया में नजर आता है, चाइना एक बड़े एरिया में नजर आता है, इन सारे के अंदर देखते हैं तो जीडीपी जो है इंडिया की वो 7th लार्जेस्ट जीडीपी है एज पर द इकोनॉमिक सर्वे, इट क्लेम्ड इट डिफरेंटली. सो बजट के अंदर इसका अगर देखेंगे आप, तो उन्होंने कहा कि इंडिया इज नाउ द 6th लार्जेस्ट इकोनॉमी इन द वर्ल्ड. तो एज इट इज वी आर द 7th लार्जेस्ट राइट नाउ. इसकी मेजरमेंट के लिए जो एनएसओ है वो तीन तरह के एस्टिमेट्स हमारी जीडीपी के लेता है. दे आर टेकिंग अप सेंसस ऑफ डिफरेंट काइंड्स. इसमें एक सेंसस ऑफ इनकम मेथड है, एक सेंसस ऑफ प्रोडक्ट मेथड है, एक सेंसस ऑफ एक्सपेंडिचर मेथड है.
इनकम मेथड जो है उसको यूज किया जाता है इन एरियाज ऑफ अनरजिस्टर्ड मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विसेज सेक्टर. जो प्रोडक्ट मेथड है उसको यूज किया जाता है इन रजिस्टर्ड मैन्युफैक्चरिंग एज वेल एज योर एग्रीकल्चर सेक्टर. जो सेंसस ऑफ एक्सपेंडिचर मेथड है उसको यूज किया जाता है सिर्फ कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए. तो इन सबके जो सेंसस हैं इनको इकट्ठा करके देन वी क्रिएट द नेशनल इनकम एस्टिमेट. नाउ कमिंग बैक टू द मेजरमेंट, उसके अंदर एनएसएच जो है इसको पब्लिश करने का इनका सिस्टम है जीडीपी एट कॉन्स्टेंट मार्केट प्राइसेस. तो हमारे पास एसेंशियली दो टर्म्स नहीं आ जाती, एक तो है कॉन्स्टेंट और एक है मार्केट प्राइसेस. इन सब का क्या मतलब? कॉन्स्टेंट प्राइसेस से हमारा कंसर्न है बेस ईयर. एसेंशियली जब भी आपको किसी इकोनॉमी के अंदर यह देखना हो कि गुड्स एंड सर्विसेज जो बनी है उनकी मनी वैल्यू कितनी है और वो किस तरह से ग्रो कर रही है, तो आपको प्राइसेस फिक्स करने की जरूरत पड़ती है. क्योंकि अगर आप प्राइसेस फिक्स नहीं करेंगे तो कोई भी एक स्टैटिस्टिकल डेटा आपके पास सिस्टम के तरीके से नहीं बनेगा. सो व्हाट वी डू इज राइट नाउ द बेस ईयर इज 2011-12 एज सेट बाय एनएसओ. बैक इन द डे इट वाज सीएसओ. ये 2015 के अंदर सिलेक्शन ये किया गया था और मेथडोलॉजिकली भी हमने उस टाइम पे थोड़े से चेंजेस किए थे. हमने मेथडोलॉजी के लेवल पे जो चीजें जीडीपी के लिए कैलकुलेशन में लेनी जरूरी होती हैं तो उनको एक रीबफ किया. तो हम अब उसमें तीन चीजें ले रहे हैं. पहला तो है कंपनसेशन, दूसरा है मिक्स्ड इनकम और ऑपरेटिंग सरप्लस. तीसरा है कंजम्पशन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल. इन तीन चीजों की कंसिडरेशन लेके नाउ वी रीच अप एट जीवीए, ग्रॉस वैल्यू एडेड एट फैक्टर कॉस्ट. जीवीए में जो बेसिकली समझने वाली बात यह है दैट इज टोटल आउटपुट माइनस इंटरमीडिएट कॉस्ट. लेट्स से 100 रुपए की चीजें बनी, 80 रुपए खर्चा आ गया, तो जो एक्चुअल में ग्रॉस वैल्यू एडिशन हुई वो क्या है? 20 रुपए. सो दैट इज द कंसिडरेशन. इसी से आगे हम जीडीपी तक पहुंचते हैं. पहुंचने का तरीका है यू एड प्रोडक्शन टैक्सेस एंड यू सब्सट्रैक्ट प्रोडक्शन सब्सिडीज. वंस दिस इज डन यू रीच जीडीपी एट बेसिक प्राइसेस. जो प्राइसेस हैं वो हम इकोनॉमी में तीन लेवल पे ले सकते होते हैं. एक तो फैक्ट्री के लेवल पे, एक होलसेल के लेवल पे और एक मार्केट के लेवल पे. तीन लेवल्स पे हम प्राइसेस ले सकते हैं. जो फैक्ट्री के लेवल पे प्राइस लिए जाते हैं उनको हम फैक्टर कॉस्ट के लेवल पे देख लेते हैं. जो उसके बाद मार्केट के लेवल पे होलसेल के लेवल पे जो फर्स्ट लेवल बाइंग आएगा उसको हम बेसिक प्राइस बोल देते हैं. जो मार्केट के लेवल पे आएगा उसको मार्केट प्राइस बोल देते हैं. तो इन सब कंसिडरेशंस के बेसिस पे जो हमारी ऑफिशियल जीडीपी आज रिलीज होती है एनएसएको द्वारा, तो इसको बोलते हैं जीडीपी एट कॉन्स्टेंट मार्केट प्राइसेस. दैट इज हाउ वी टॉक अबाउट इट. ठीक. एंड मोर ओवर, अब कॉन्स्टेंट का कंसर्न तो क्या आ गया कि जो बेस ईयर में प्राइसेस फिक्स किए थे दे आर कॉन्स्टेंट प्राइसेस. जो अभी चल रहे होंगे मार्केट में दे आर कॉल्ड करंट प्राइसेस. जब भी आप कॉन्स्टेंट प्राइसेस के बेसिस पे जीडीपी कैलकुलेट करेंगे तो दैट इज कॉल्ड रियल जीडीपी. करंट के हिसाब से करेंगे तो विल कॉल इट नॉमिनल जीडीपी. सो दैट इज द कंसिडरेशन. नाउ गोइंग ऑन टू जीडीपी ऑफ इंडिया, हमारा अभी क्या हाल चाल है इस चीज को लेके. सो बजट के अंदर अनाउंस किया गया था कि इंडिया इज अ $3 trillion इकोनॉमी नाउ. सो वी आर द 7th लार्जेस्ट इन दैट प्रोपोर्शन. सो एज इट इज ये $3 trillion से हमारा एम है कि वी शुड गो टू $5 trillion इकोनॉमी. अगर आप नीति आयोग का एक डॉक्यूमेंट देखेंगे स्ट्रेटजी फॉर न्यू इंडिया एट 75 ईयर्स, सो उसके अंदर यही एम है जिसके लिए हम अभी सारे के सारे जो गवर्नमेंट के प्रोग्राम्स हैं जो इफेक्ट्स हैं उनके ऊपर काम कर रहे हैं. नाउ मूविंग ऑन, आजकल न्यूज में जैसे आप देख रहे हैं देयर इज अ इकोनॉमिक स्लो डाउन दैट इज हैपनिंग. या सो इंडिया इज बीइंग कंपेयर्ड ऑन द टाइमलाइन ऑल्सो, इंडिया इज बीइंग कंपेयर्ड विद अदर कंट्रीज ऑल्सो. सो ऑन द टाइमलाइन बेसिस अगर आप देखेंगे 5% ग्रोथ रेट हमारा जो है वो पोस्ट लिबरलाइजेशन आ ही रहा था उसके आसपास भी 1980s 90s के आसपास,
we were in this 5% growth rate. But as it is, जैसे जैसे inclusive economics आती जाती है, जैसे जैसे हम सबका साथ सबका विकास के ऊपर वर्कआउट करते हैं, तो उसके वजह से ही हमारी जो इकोनॉमिक ग्रोथ है थोड़ी बहुत स्लो डाउन होने के एस्पेक्ट रह सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग जो पहले एक्सक्लूडेड थे इस ग्रोथ प्रोसेस से, उनको भी हम साथ लाने की कोशिश कर रहे हैं. देन देयर इज वन मोर थिंग दैट वाज इन न्यूज, दैट इज बैक सीरीज डेटा डिबेट. अब एसेंशियली इसमें बात क्या है कि हमारा जो बेस ईयर पहले 2004-05 था, तो इसको अब 2011-12 पे फिक्स किया गया है. तो 4-5 से 11-12 के बीच में कुछ प्राइजेस डेटा हैं जो रिवाइज किए गए, बेसिकली इन्फ्लेशन को काउंटर किया गया. अब इसके बेसिस पे डेफिनेटली आपको जो वॉल्यूम ऑफ इकोनॉमी है, जो मनी वैल्यू है, वो बढ़ा हुआ ही नजर आएगा. तो ये एक स्टैटिस्टिकल एस्पेक्ट है, गवर्नमेंट ने इसके अंदर कोई इंटरवेंशन नहीं होता. ये तो एनएसओ अपने हिसाब से एक ऑटोनोमस बॉडी है, वो अपना काम करती है. यूनाइटेड नेशंस के स्टैंडर्ड्स हैं जो फॉलो किए जाते हैं इन सब चीज़ों के लिए. तो हार्डली एनीथिंग लाइक दैट, यू नो, अकाउंटिंग जगलरी एज द गवर्नमेंट इज समटाइम्स अक्यूज्ड ऑफ डूइंग इज बीइंग डन. सो एज इट इज, इसके अंदर कोई फाउल प्ले नहीं है. इट इज अ नॉर्मल स्टैटिस्टिकल डेटा. एवरी ईयर इट इज पब्लिश इन दिस वे. एवरी 5 years इट गेट्स रिवाइज्ड एंड एवरीथिंग हैज टू बी वर्किंग एट द इंटरनेशनल लेवल, बिकॉज सिर्फ हम ही इसको नहीं देखते, वर्ल्ड बैंक, IMF, बाकी कंट्रीज भी हमें GDP के लेवल पे देखते हैं. ऑलराइट, एक और चीज जो 2015 में नहीं की गई थी, दैट वॉज द MCA 21 डेटाबेस, दैट इज मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर 21 डेटाबेस. ये बेसिकली हमारी जो अलग अलग इंडस्ट्रीज हैं, इनको ग्रैनुलर बेसिस पे जाके, माइक्रो बेसिस पे जाके देखता है कि इन्होंने क्या गुड्स एंड सर्विसेज बनाई, उससे क्या फर्क पड़ा. तो ये डेटाबेस अब एनएसओ अडॉप्ट कर रहा है अपनी नेशनल इनकम एस्टिमेट्स के अंदर. इसकी वजह से भी आपके जो नेशनल इनकम्स हैं वो बेटर कवरेज दे रहे हैं. जो चीजें पहले नहीं कवर हो पा रही थी वो भी हो पा रही हैं. राइट, एक इसके अंदर और बात है, जो एस्टिमेट्स हम लेते हैं ना सेंसस ऑफ इनकम, प्रोडक्ट एक्सपेंडिचर अलग अलग बेसिस पे, ये इनफॉर्मल और फॉर्मल दो तरह की इकोनॉमीज के लिए एस्टिमेट्स हैं. जो फॉर्मल इकोनॉमी है उसके लिए तो हमारे पास रेगुलर एस्टिमेट्स आते रहते हैं, फॉर दैट देर इज नो ट्रबल. बट इनफॉर्मल इकोनॉमी के लिए जो डेटा रिवाइज होता है, दैट इज वंस इन 5 years. सो इस वजह से जब कभी भी आप इकोनॉमी को देखें, तो इट्स बेटर इफ यू वॉन्ट टू ट्रैक द GDP ओवर द 5 year स्पेक्ट्रम, क्या हुआ. दैट विल गिव यू अ बेटर, यू नो, साइट ओवर वॉट इज हैपनिंग विद रिस्पेक्ट टू योर इकोनॉमिक वॉल्यूम, बिकॉज अनऑर्गेनाइज का भी प्रॉपर डेटा आएगा, इनफॉर्मल का प्रॉपर डेटा आएगा. अभी वो नहीं आता अगर आप रेगुलर बेसिस पे उसको चेक करते हैं. तो रेगुलर बेसिस Q1, Q2, Q3 जो हमारे क्वार्टर्स हैं Q4 तक, तो वहां तक तो सिर्फ फॉर्मल इकोनॉमी को ही हम ठीक से कवर कर पाते हैं. राइट, ओके, नाउ मूविंग ऑन. सो वेरियस बेसिस ऑफ कैलकुलेशन ऑफ GDP, व्हाट आर दिस. सी, बेसिस ऑफ कैलकुलेशन का कंसर्न है, यू कैन सी द GDP एट नॉमिनल वैल्यू. जैसे हमने बोला, इंडिया इज अ $3 trillion इकॉनमी, सो दैट इज ऑन करंट प्राइसेस बेसिस. ओके, you can see the GDP at PPP basis, this is purchasing power parity basis. इसमें हम क्या करते हैं कि एक basket of goods fix कर लेते हैं, और within the country आपकी domestic currency, within your domestic economy, कितनी units कम से कम खर्च करके वो basket आप खरीद सकते हैं, that is purchasing power. तो जितनी कम units किसी economy में खर्च होंगी उस fixed basket of goods के लिए, उतना हम comparative level पे देख पाएंगे कि उस economy में परचेजिंग पावर पैरिटी के हिसाब से ज्यादा पावर है करेंसी के अंदर. तो हमारी जो इकॉनमी है ऑलमोस्ट 3 times एक्सपैंड हो जाती है परचेजिंग पावर पैरिटी के अंदर एज इट इज. सो USA, चाइना और इंडिया, ये top 3 परचेजिंग पावर पैरिटी के अंदर हैं. तो इंडिया इज द 3rd largest इकॉनमी ऑन PPP बेसिस एंड 7th largest इकॉनमी ऑन योर नॉमिनल बेसिस. नाउ इट्स कोरिलेशन विद GVA और ग्रॉस वैल्यू एडेड. एक बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला है जो GDP और GVA दोनों के रिलेशनशिप्स को सेट करता है. So that is basically GVA is equal to GDP minus net indirect taxes. Net indirect taxes मतलब indirect taxes minus subsidies. तो इसमें कुछ और कुछ खास बात नहीं है, लेकिन इतना जरूर है कि इसको आप confuse मत करिए with the definition of GVA. Definition of GVA is very simple. It is the output minus intermediate cost. That is the definition. This in particular was the correlation between GVA and GDP. राइट, नाउ एनएसए का रोल इसमें जो है, दैट इज द नेक्स्ट एरिया दैट वी नीड टू कंसिडर. नाउ रोल ऑफ एनएसओ इज टू डू द एस्टिमेट्स ऑन अ रेगुलर बेसिस विद रिस्पेक्ट टू योर नेशनल इनकम, गिव अ कंपैरिजन, गिव अ ट्रेंड ऑफ योर GDP, हाउ इट इज मूविंग फॉरवर्ड. सो दीज आर द एरियाज ऑन विच एनएसओ इज फंक्शनल. राइट, सो नाउ इफ यू लुक एट द क्वेश्चंस व्हिच हैव कम फ्रॉम दिस पर्टिकुलर
discussion that we have made. UPSC ke andar 2013 mein prelims ka question hai, the national income of a country for a given period is equal to. Toh agar aap in sari option mein se D option dekhenge, that is money value of final goods and services produced. So that is a very direct question. Is tarah se ispe questions aate hain. Thik? Ek aur question dekhte hain. This is from 2015. So with reference to Indian economy, consider the following statements. The rate of growth of real GDP has steadily increased in the last decade. Ab aap ek cheez dhyan rakhe, economy ke andar jitne bhi hamare variables hain, khas taur pe monetary value, kya ye kabhi bhi steadily vary kar sakte hain? Steadily ka matlab hota hai 1 se 2, 2 se 3, 3 se 4, same gap ke saath variation aana. To aisa kabhi bhi possible hona bahut bahut rare baat hoti hai. To essentially we have to consider ki jab bhi word steadily aa jaye to 99.9% you can be sure ki ye galat statement hai. In terms of economy, the trends are hardly steady. It's going like this on a month-to-month basis. So, second state maybe aapko yehi word milega, the gross domestic product at market prices has steadily increased in the last 10 years. So, it is not like this. It is never steady. So, iska answer aapka aega neither one nor two. So, that's all in the discussion for GDP. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to our YouTube channel and press the bell icon so that you can get the alerts on the new concepts of GDP and what all basics you need to learn about it. This is me, Abhishek Sharma, signing off. Thank you so much.